नमस्ते, मेरे चैनल पर आप लोगों को स्वागत है। मैं आज आलू काढ़ा बनाने। सर्दी खांसी होने पर आप काढ़ा बना के दीजिएगा तो बहुत राहत मिलता है। तो चल रहे हैं बनाने के लिए काढ़ा। तुलसी पत्ता लेंगे 10-15 पीस, आधी लेंगे 1 चम्मच, लौंग इलायची लेंगे और दालचीनी लेंगे और काला नमक लेंगे। तो चल रहे हैं हम लोग बनाने। गिलास से 1.5 गिलास पानी हम लोग इसमें डाले हैं और इसमें हम लोग तुलसी पत्ता, आदि, लौंग इलायची, काला मिर्च, गोल मिर्च और दालचीनी सबको दे के हम लोग इसको 10 मिनट तक ढक के पकाएंगे। 10 मिनट हो गया, हम लोग इसको देखते हैं। अच्छा से खोल गया है, कलर आ गया। इसमें हम लोग 1/2 स्पून काला नमक डाल देंगे और बनकर तैयार है काढ़ा। इसको हम लोग 1 गिलास में छान लेते हैं। हम लोग काढ़ा को गिलास लेके उसमें हम लोग सारे काढ़ा को छान लेंगे। काढ़ा तैयार है। आप लोग भी खांसी होने पर बना के दीजिए तो तुरंत ठीक हो जाएगा। तो कैसा लगा बताइएगा। बाय।